कब पड़ेगी कितने तारीख ये भाई को उसको बोला था कि वो ठंडी में निपटा ले करके तो छुट्टी लेके घर में है क्या? हाँ वही तो नहीं जाना भी नहीं मिल रहा है ना। दानापुर सिकंदराबाद से बोल चला जाए जाएगा लेकिन अभी जा नहीं रहा है और तारीख नहीं निकल रही है वाली बात बोल रहा है। इसके वजह से मुझे टेंशन में आ गया। मैं तो रिजर्वेशन करा दिया जा रहा हूँ 5 तारीख कोणता मोबाईल आहे रे शिव? कोणता मोबाईल है? वीवो U10 वीवो U10 U10 कितना रैम? 332 332 गान मारना है बहुत पहले लिया था नया लॉन्च हुआ था तभी अच्छा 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 ठीक जो निकल रहा है बाहर माल ज़्यादा है क्या? वो वन साइड होगा तो याले बाहेर करून टाकून म्हणजे वेळाच आहे ना 5 मिनिट मध्ये वेळा होऊन जाते याले बाहेर. अरे तो हात लावला भेजे मत बाबा हाँ कोई भेजे मत क्यों सामान लगानी है हाथ में सामान लगानी है सामान लगाना है? नहीं मैं वो उसमें नहीं बैठता साइड में करून एक बार झाला का हात लाव म्हणलास ना एक येणार आहे